हेलो फ्रेंड्स, जैसा आप देख सकते हैं आज हमारे पास एक M53 5G हैंडसेट आया है। और इसमें प्रॉब्लम ये है फ्रेंड्स, रिंगर का प्रॉब्लम है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे साउंड आपको सुनाऊंगा, अच्छे से सुनिए आप। इसमें फटी फटी सी आवाज़ आती है। जैसा कि आपने देखा, जो मीडिया की साउंड हम सुनते हैं तो इस तरह से साउंड आ रही है। हालांकि रिंगर वगैरह सब चेंज करके ऑलरेडी टेक्नीशियन ने देख लिया है। नीचे का फ्लक्स पत्ता, नीचे का जो आपका सब बोर्ड और जो नीचे रिंगर होता है उसे सब चेंज कर कर ऑलरेडी टेक्नीशियंस ने देख लिया है। हमारे पास जो मोबाइल्स आते हैं सारे डीलर्स के आते हैं, जो कि ऑलरेडी सारा बेसिक काम किया हुआ होता है। तो इसमें जो वर्क है फ्रेंड, मदरबोर्ड का काम करना है। और मदरबोर्ड आप देख सकते हैं पूरा फ्रेश है, कोई भी काम किया हुआ यहाँ पे नहीं है। और कैसे रिपेयर करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बिल्कुल स्किप ना करें। और इसमें आपको मैं सलूशन बताने वाला हूँ कैसे हमने इसको रिपेयर किया है। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए अगर आपको सीखना है। ये 5G हैंडसेट है जैसे कि आपने देखा, और इसमें आईसी भी लेटेस्ट आईसी लगा हुआ है जो कि रिंगर के लिए लगा है, जिसको हम स्मार्ट पीए कहते हैं। और इसकी जो सारी लाइनें होती हैं सीपीयू के साथ जुड़ी होती हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सीपीयू के पास कुछ शील्ड वगैरह कट की गई है। और जो ऊपर थर्मल जो पैड होता है जो इसके ऊपर जो लगाते हैं लोग, ये सारा यहाँ पे जस्ट आधा निकला हुआ है और कुछ कंपोनेंट भी मिसिंग है। और ये सीपीयू के पास है, कुछ पेस्ट वगैरह डालकर इन्होंने हीट मारा है। बाकी दूसरे साइड अगर हम देखें तो पीसीबी में कोई काम नहीं किया है, पूरा पीसीबी फ्रेश है। इसे हम M53 536B भी कहते हैं या M53। ये 5G हैंडसेट है। इसका आपको हार्डवेयर सोल्यूशन वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, ना तो बिटमैप मिलेगा। इसका हमने स्कीमेटिक के थ्रू यहाँ पे रिपेयर करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये इसका लेआउट है, जिसे हम लेआउट कहते हैं, जहाँ पे हमको पीसीबी के सारे कंपोनेंट का लोकेशन मिलता है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कोई हार्डवेयर सॉल्यूशन नहीं है इसका। तो सबसे पहले कनेक्टर को सेलेक्ट करेंगे, कनेक्टर के नंबर को सेलेक्ट करके हम सर्किट डायग्राम में चले जाते हैं। और यहाँ पे आने के बाद कनेक्टर पे अगर आप देखेंगे तो 60 पिन का कनेक्टर है। राइट साइड में अगर आप देखेंगे नीचे 5, 7, 9, 11 ये हमारे स्पीकर सेंस और स्पीकर आउट, स्पीकर सेंस माइनस स्पीकर आउट, ये हमारे ये देख सकते हैं। ये कनेक्टर का डॉट है, फर्स्ट पिन यहाँ से काउंट की जाती है। तो पहले 2 पिन छोड़ देना आपको, 1 और 3। 5 और 7 हमारा एक साथ रहेंगे, 9 और 11 हमारा दूसरा रहेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम GR चेक कर लेते हैं, क्योंकि कूल टेस्टिंग में हमको ये पता चलता है कि कोई ट्रैक में शॉर्टिंग तो नहीं है। ये हमारे ऊपर के 2 पिन छोड़ करके 3, 4, 5, 6 में हमको कूल टेस्टिंग करनी है। तो चलिए यहाँ पे कूल टेस्टिंग कर लेते हैं। तो रेड प्रोब आपको ग्राउंड रखना है, फर्स्ट और 2 पिन आपको छोड़ देनी है, जैसे कि हमने सर्किट डायग्राम में देखा। फर्स्ट और सेकंड हमको छोड़ देनी है। थर्ड पे आप देखेंगे 590 GR आ रहा है, फोर्थ में भी सेम आएगा, दोनों पिन एक ही है। फिफ्थ में भी देख सकते हैं 590 के आसपास आ रहा है। और यहाँ पे दोनों पिनों को मैं आपस में चेक कर रहा हूँ, कोई शॉर्टिंग नहीं है, दोनों पिन सेपरेट ही है। देख सकते हैं यहाँ पे कोई शॉर्टिंग वगैरह नहीं है, कोई बीप नहीं आ रही है, दोनों लाइन सेपरेट ही है। मतलब ये कि यहाँ पे GR हमारा ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे इस शील्ड के नीचे होती है इसकी रिंगर स्मार्ट पीए, तो उसको हम कैसे देखेंगे, यहाँ पे इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट जाएंगे, आगे जाएंगे। तो ये देख सकते हैं ये हमारा स्मार्ट पीए है U6000 के नाम से। और इसमें CPU से लाइनें आती है, 4 लाइनें, जिसको हम I2S कहते हैं, क्लॉक डाटा BCK और WS। ये हमारी U6000 आईसी है। और यहाँ पे इसके कॉयल भी नहीं है, जो नॉर्मली जो कॉयल होते हैं, और वो कॉयल आपको सब बोर्ड में मिलेंगे इसमें।
तो हमने ऑलरेडी सारी चीज़ें देख रखी है, इसमें नीचे का सब बोर्ड में रखिए। तो ये शील्ड अभी काटेंगे क्योंकि अभी हमने भी इसको ओपन नहीं किया है, आपके सामने लाइव ओपन कर रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। शील्ड को सबसे पहले रिमूव करेंगे। हीट अगर आप इसको देंगे तो पीछे पेस्टेड CPU UFS होता है, वो बॉलें छोड़ देगा और आपका सेट डेड हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको हीट दे करके नहीं निकालना है, तेज़ कटर आपको लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास जो कटर है इससे बहुत अच्छा शील्ड वगैरह कट जाती है, जैसे कि आपके सामने आप देख रहे हैं लाइव यहाँ पे हम कट करते हुए। वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो अच्छे से सीखें कि काम कैसे किया जाता है। शील्ड के अंदर भी कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, IC होती है, उसका भी ध्यान रखना है। और नीचे साइड में पास में शील्ड के पास में आप देख रहे हैं बहुत सारे कंपोनेंट लगे हैं, कुछ डायोड, कुछ रजिस्टर, कुछ कैपेसिटर्स लगे हैं, उसको भी डिस्टर्ब नहीं करना है आपको। आहिस्ता आहिस्ता से आपको शील्ड रिमूव करनी है और उतना ही हम कट करेंगे जितना हमको काम करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ये सोल्यूशन मोबिकेयर सॉल्यूशंस की तरफ से है और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं लाइव यहाँ पे काम कर रहा हूँ और शील्ड रिमूव करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इसमें काम करेंगे। आपको अगर से मेरा ऑनलाइन कोर्स लेना है तो 15 अक्टूबर से स्टार्ट है, जिसमें 100+ वीडियोस मिलेंगे। लाइव आपको क्लासेस रहेंगी, 10 क्लासेस फ्री मिलेंगी जो एडवांस क्लासेस रहेंगी। और प्ले स्टोर एप्लीकेशन में आपको सारा वीडियोस देखने के लिए 6 मंथ के लिए फ्री दिया जाएगा। 1 ईयर का व्हाट्सअप बैकअप सपोर्ट भी रहता है। आपको कोई प्रॉब्लम आती है हमारे ग्रुप में आप क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं ये हमारा रिंगर स्मार्ट PA है जो कि लेटेस्ट IC है। 5G हैंडसेट में आपको इस तरह का IC मिलेगा। तो यहाँ पे शील्ड को अच्छे से कट कर लेना है आपको ताकि चेक करने में या IC लगाने निकालने में आसानी है। ये देख सकते हैं CS यहाँ पे नंबर लिखा है 35L40, CS 35L40। ये इसका स्मार्ट PA है जिसको हम रिंगर IC भी कहते हैं, बाद लोग इसे ऑडियो भी कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कैपेसिटर हमको जो C6002 कैपेसिटर है। चलिए चेक कर लेते हैं C6002 किस चीज़ का कैपेसिटर है। तो ये जो कैपेसिटर लगा है हमारा C6002 V बूस्ट की लाइन में लगा है, जो हमारा बूस्ट वोल्टेज बनता है वहाँ पे ये कैपेसिटर लगा है। तो ये कैपेसिटर हमें कुछ डिफरेंट कलर का लग रहा है, थोड़ा सा जला जला सा लग रहा है। 6002 जो कि कॉर्नर में नीचे लगा है जैसे कि आप देख सकते हैं ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं V बूस्ट की लाइन में लगा है पैरेलल कनेक्शन में। तो यहाँ पे इसको कूल टेस्टिंग भी कर लेते हैं, कहीं ये शॉर्ट तो नहीं हो गया है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे कूल टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक साइड ग्राउंड है और यहाँ पे ऊपर साइड में हमको 500 के आस पास वैल्यू आ रही है। और अगर फॉरवर्ड में चेक करते हैं तो भी यहाँ पर ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये कैपेसिटर वैल्यू तो सही दे रहा है, कोई शॉर्टिंग नहीं है आसपास में, जैसे कि मैं चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर कॉइल पे भी चेक कर लेते हैं, VPH इनपुट होता है उसी के थ्रू। तो यहाँ पे फ्रेंड्स कोई शॉर्टिंग तो नहीं है, बट मुझे एक कैपेसिटर पे डाउट है जो कि कलर इसका चेंज हो चुका है, हो सकता है इंटरनली ख़राब हो चुका है। तो एक बार हम इसको रिमूव कर लेते हैं और रिमूव करके रिप्लेस कर लेते हैं और रिप्लेस करके चेक करेंगे क्या हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है कि नहीं होती है। अगर यहाँ पे कोई शॉर्टिंग हमको मिलती तो हम उसको रिमूव करते, या कोई लाइन लीकेज मिलती तो हम उस लाइन को चेक करते। बट यहाँ पर फ्रेंड आई स्कैन में पता चल रहा है कि ये कैपेसिटर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लमेटिक है। तो सबसे पहले मैं इसको रिमूव करूँगा। अगर इससे मेरी प्रॉब्लम नहीं बनती है तब मैं IC की ओर जाऊँगा, IC रिप्लेस करूँगा या फिर IC के नीचे सारी ट्रैकों को चेक करूँगा, क्योंकि डायग्राम इसका अवेलेबल है और हमें डायग्राम की नॉलेज है, एक एक पिन की नॉलेज है, तो हम इसको बहुत ईजिली रिपेयर कर लेंगे। चलिए देखते हैं कितना लेवल पे हमको इसमें चेक करना है और क्या क्या चीज़ें चेक करना है। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे दूसरा कैपेसिटर भी लगाना है। तो मैं A50 का यहाँ पे एक रिंगर IC जैसा कि CPU के नीचे लगा होता है, देख सकते हैं। तो इस रिंगर IC के पास जो बड़ा से कैपेसिटर्स है, मैं इसको भी डायग्राम में चेक कर लेता हूँ। हालांकि आपको बताने के लिए मैं डायग्राम ओपन कर लेता हूँ इसका। इसमें भी 3 कैपेसिटर जैसा लगे हैं, A50 में भी वैसे ही 3
वी बूस्ट की लाइन में कैपेसिटर्स लगे होते हैं। इसमें साइज़ के हिसाब से हमको देख के वही वाले यूज़ करनी है। तो A505 का डायग्राम मैंने ओपन कर लिया है। चलिए इसका लेआउट भी ओपन कर लेते हैं और रिंगर एसी के पास जाते हैं और जा कर के वहाँ से हम वी बूस्ट का कैपेसिटर को निकाल करके हम अपने इस मॉडल में रिप्लेस करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इसकी जो आईसी है CPU के नीचे लगी होती है, उसका डायग्राम में आकर के सर्च बार में हम उसका नंबर सर्च कर देते हैं U6001। तो चलिए यहाँ पे हमारी स्मार्ट PA, इसमें भी स्मार्ट PA लगी है बट ये अलग नंबर की है, कुछ डिफरेंट स्मार्ट PA है। ये देख सकते हैं वी बूस्ट की लाइन में यहाँ पे भी 3 कैपेसिटर लगे हैं जो कि यहाँ पे CPU के नीचे आईसी लगी है। तो 6007 या 6005 आप ले लेंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। ये देख सकते हैं C6007 जो है हमारा यही कैपेसिटर है। यहाँ पे C6006 लगा है और इस डायग्राम में C6007 लगा है। तो चलिए यहाँ से जो हमारे A50 के PCB में जो कैपेसिटर है उसको हम ले लेंगे। ये वाला कैपेसिटर निकाल लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आईसी के ऊपर जो कैपेसिटर लगा है, स्क्रैप बोर्ड में से यहाँ से ये वाला कैप निकाल लूँगा। आपको कहीं से भी नहीं डालना है फ्रेंड्स, क्योंकि इसकी जो वैल्यू होती है, जो फराड की वैल्यू होती है, उसके हिसाब से ये काम करता है। इसका साइज़ भी मैटर करता है, इसका फराड भी मैटर करता है, क्योंकि आप कहीं से भी डालेंगे तो वो वर्क नहीं करेगा। प्रॉपर आपको देख के डालना है। चलिए ये कैपेसिटर मैंने यहाँ से इस स्मार्ट PA, इस रिंगर एसी के पास से मैंने निकाल लिया है और इसको मैं हमारे 5G वाले हैंडसेट में रिप्लेस कर दूँगा। और इसको पहले हम चेक करेंगे कि हमारा काम बनता है कि नहीं बनता है कैपेसिटर से। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हैंड स्किल की ज़रूरत है आपको। पीछे CPU और UFS लगा है। इस कैपेसिटर को बदलने में हो सकता है आपका हैंडसेट डेड भी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने फ्लक्स डाल दिया है और मैं SMD से ही इस कैपेसिटर को रिप्लेस कर रहा हूँ। अगर आपको हो सके तो आप आयरन से रिप्लेस करिएगा। अगर आपका हैंड स्किल उतना अच्छा नहीं है, अगर आपको नॉलेज नहीं है कि कितनी देर में कैपेसिटर को निकालना है, अदरवाइज़ पीछे CPU और UFS है बिल्कुल पीछे, वो लीकेज, उसमें से कोई एक बॉल लीकेज हो जाएगा तो आपका हैंडसेट डेड हो सकता है। फिर आपको CPU और UFS भी रिवॉल्व करना पड़ सकता है। यहाँ पे मैंने कैपेसिटर को रिमूव कर लिया है और अभी फ्रेंड डायरेक्ट मैं यहाँ पे कैप नहीं लगाऊंगा, पहले थोड़ा सा फ्लक्स डालूंगा और आयरन से ये दोनों टिप्स को थोड़ा सा अपना नॉर्मल PPD ले करके इसको मैं मेल्ट कर लूँगा, ताकि वो लो टेम्परेचर में मेरा कैपेसिटर यहाँ पे लग जाए। क्योंकि ये ओरिजिनल PPD जो होता है बहुत हार्ड होता है, ईज़िली ये मेल्ट नहीं होता है। तो ये सारी ट्रिक्स एंड टिप्स होती है फ्रेंड्स जो मैं क्लास में स्टूडेंट को बताता हूँ। अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन सीखना चाहते हैं तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारा का सारा हैंड स्किल का काम जो होता है लाइव होता है और आपके सामने ये सारी चीज़ लाइव रिपेयर की जाएगी। अगर आप चाहें तो ऑफलाइन भी आ सकते हैं और ऑनलाइन भी कोर्स लेना चाहते हैं तो 15 अक्टूबर से मेरा क्लास है। 10 दिन लाइव क्लास देता हूँ मैं, एडवांस क्लासेस। इसके अलावा 6 महीने के लिए एप्लीकेशन में आपको बेसिक से लेकर टीचर लेवल के आपको क्लासेस होगी। वो क्लासेस, वो वीडियोस आपको देखनी है और आप घर बैठे कभी भी देख सकते हैं, कहीं भी रह कर के देख सकते हैं। और आपको अपना काम दिन में करना है और रात में 1 घंटा 2 घंटा दे करके आप एक एक सब्जेक्ट को समझ सकते हैं कि मोबाइल में सारी चीज़ें कैसे होती है। नीचे मैंने लो टेम्परेचर वाला PPD लगा लिया है और अभी हम नॉर्मल हीट करेंगे तो ईज़िली ये 330-340 की हीट में ईज़िली नीचे मेल्ट हो जाएगा और हमारा कैपेसिटर आराम से लग जाएगा। और हमको ज़्यादा हीट नहीं देनी है, नीचे CPU या UFS तक हमारी हीट वहाँ तक नहीं जानी चाहिए, वो सारे लीक नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हैं सारे कैपेसिटर्स को सेपरेट ही रखना है। ये दो अगर जुड़ भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, दोनों का सप्लाई एक ही है। तो ऊपर से या नीचे से ये जुड़ भी जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट आप ध्यान रखें सारे कैपेसिटर सेपरेट होने चाहिए। 3 कैपेसिटर ऊपर से जो 2 है वो भी इसी के साथ जुड़े हुए, एक ही लाइन में 3 कैपेसिटर कनेक्ट है वी बूस्ट की लाइन में। तो चलिए यहाँ पर कैपेसिटर हमने लगा लिया है। थोड़ा सा PCB जैसे ही कूल हो जाता है तो कूल होने के बाद हम PCB को फिट करके चेक करेंगे। अभी हम थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स नॉर्मली है, कोई बीप वगैरह नहीं आ रही है, कोई लीकेज वगैरह नहीं है इसमें, ओके ही है। तो यहाँ पे हो सकता है कि हमको और भी काम करना पड़ जाए, या हो सकता है कि इतने में ही हमारा काम निपट गया हो। तो यहाँ पे फ्रेंड्स कोई शॉर्टिंग या लीकेज नहीं दिख रही है मल्टीमीटर में, सारी लाइनें ओके ही है। आपको चेक कर लेना है कहीं पे कोई शॉर्टिंग तो नहीं आ गई है, क्योंकि सीपीयू लीक हो जाए या आईसी सामने जो लगी है वो थोड़ा सा ज़्यादा हिल जाए तो आपका यहाँ पे शॉर्टिंग बन सकती है। यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं है। चलिए पीसीबी में एक बार फिट कर लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो रिंगर की डब्बी जो है इसकी ऊपर वाले कवर में है, तो उसको भी आपको लगाना है अच्छे से। कभी कभार क्या होता है फ्रेंड्स, हम इस तरह से लगाते हैं कि बेल्ट जो फ्लक्स है या फिर आपकी बैटरी का फ्लक्स है उसको लॉक नहीं होता है, तो वो ऐसे सैमसंग के मॉडल्स में वो डिस्प्ले का कनेक्टर और हमारा बैटरी कनेक्टर ऐसे में निकल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट लोगो आ चुका है और यहाँ पे सेकंड लोगो भी आ रहा है, और एक बार चेक कर लेंगे कि हमारा साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर अभी नहीं आता है तो हम आईसी के पास काम करेंगे, हो सकता है आईसी रिवॉल्व करे या फिर रिप्लेस भी करना पड़ जाए। हैंडसेट हमारा ऑन हो चुका है और अभी एक बार चेक कर लेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जैसे कि आपने देखा फ्रेंड्स, सेम प्रॉब्लम है, कोई यहाँ पर चेंजेस नहीं आया है, आवाज़ अभी भी ऐसी फटी फटी सी आ रही है। तो चलिए अभी हम मोबाइल को ऑफ़ करेंगे और ऑफ़ करके हम क्या करते हैं, इसमें आईसी को रिप्लेस करते हैं और रिप्लेस करके चेक करेंगे क्या हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है। क्योंकि फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती तो हम वीपीएच लाइन चेक करते या फिर सिग्नल की जो डाटा I2S लाइनें हैं जो सीपीयू से आती हैं उसको चेक करते, बट यहाँ पर साउंड जो है वो प्रॉपर नहीं बन पा रही है, इसलिए हम डायरेक्ट आईसी को हम रिप्लेस करेंगे। चलिए यहाँ पे आईसी यहाँ से मैंने निकाल ली है और पीसीबी को क्लीन करेंगे, और मेरे पास एक दूसरा आईसी है उसको भी रिवॉल्व करेंगे और रिवॉल्व करके हम वापस इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले पीसीबी को क्लीन कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीसीबी को क्लीन कर लेंगे। तीस वॉल का ये रिंगर आईसी है, एक बार चेक कर लेते हैं कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है। तो हमारा नॉर्मली है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई शॉर्टिंग या लीकेज तो नहीं है। यहाँ पर सारा कुछ ट्रैक्स सही है, इसमें ज़्यादा लाइनें कुछ होती नहीं है आपको चेक करने के लिए।
क्लॉक डाटा की 2 लाइनें होती है इसमें, 4 I2S की लाइनें होती हैं, एक रीसेट INT होती है। इसके अलावा ग्राउंड पिन होते हैं, वी बूस्ट की लाइन्स होती है और किसी किसी में VIO 1.8 भी आता है और VPH इसमें इनपुट होता है और इसमें 2 लाइनें आउटपुट होती है जिसको हम स्पीकर M और स्पीकर P कहते हैं और स्पीकर M के साथ एक V-सेंस की लाइन होगी और स्पीकर P के साथ भी एक V-सेंस पॉजिटिव की लाइन होगी। मतलब टोटल 4 लाइनें इसमें से आउटपुट होते हैं और आगे जा कर के वो दोनों कनेक्ट हो जाते हैं और 2 ही लाइन नीचे जाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पे ये टच हो चुका है कैपेसिटर, इसको थोड़ा सा इससे रिमूव कर लेते हैं, सही कर लेते हैं कैपेसिटर्स को। तो ये ध्यान रखना है छोटी छोटी चीज़ें, बीच में कोई रांगा वगैरह मेल्ट हो जाता है तो यहाँ पर आपको कुछ शॉर्टिंग या लीकेज मिल सकती है। तो पास का कोई कैपेसिटर टच नहीं होना है। इन 2 कैपेसिटर्स में IC लगने के बाद GR आनी चाहिए। अगर पहले से GR आ रहा है मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑयल है, रिवर्स में चेक करिए या फॉरवर्ड में चेक करिए, यहाँ पे कोई GR नहीं आना चाहिए। ये हमारे V बूस्ट के कैपेसिटर से IC लगने के बाद ही इसमें GR आता है। तो चलिए एक IC यहाँ पे रिवॉल्व कर लेते हैं और रिवॉल्व करके हम इसको डालेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं IC को कैसे रिवॉल्व करना है। ये छोटा सा IC होता है, बहुत छोटा सा। आपको अच्छे से सीखना है तो आप मेरे और भी वीडियोस है ऐसे देख सकते हैं या ऑनलाइन कोर्स में देख सकते हैं। IC कैसे रिवॉल्व होती है, CP कैसे रिवॉल्व किया जाता है, फॉल्ट फाइंडिंग कैसे की जाती है, शॉर्टिंग कैसे रिमूव करना है, डेड मोबाइल कैसे रिपेयर करना है। तो 15 अक्टूबर से मेरा एडवांस ऑनलाइन कोर्स है, सुपर मास्टर कोर्स, जिसमें बेसिक टू टीचर लेवल मैं सिखाता हूँ आपको। प्ले स्टोर पे आपको 100+ वीडियोस मिलेंगे जिसमें हर एक टॉपिक के ऊपर सारी चीज़ें कवर की गई है। तुम उधर ऑडियंस के जैसा देखो। और मेरा जो क्लास होता है सारा का सारा एडवांस लेवल पे होता है देख के और बोलो, मैं डाटा शीट के साथ स्टूडेंट को पढ़ाता हूँ कि एक एक बॉल पे क्या GR आना चाहिए, क्या वैल्यू आनी चाहिए, कब आएगी वैल्यू, GR कब आएगा, सारी चीज़ हम लाइव स्टूडेंट को सिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक यूनिवर्सल स्टेंसिल ले लेते हैं और IC को रिवॉल्व कर लेते हैं और फटाफट उसको लगा देते हैं। PPD अप्लायर से PPD अप्लाई कर लेते हैं और एक्स्ट्रा PPD को निकाल लेंगे। चलिए यहाँ पे हीट कर लेते हैं और सारे बॉल यहाँ पे बना लेते हैं। थोड़ा सा कैमरा फोकस नहीं हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और बॉल बनने के बाद IC में को हम बाहर निकाल लेंगे। बॉल अच्छे से प्रॉपर बनने चाहिए, अदरवाइज़ ये दिक्कत करेंगे, बड़े या छोटे हो जाते हैं तो प्रॉब्लम होती है। सारे बॉल एक जैसे होने चाहिए। चलिए थोड़ा सा PCB को क्लीन करके यहाँ पे फ्लक्स डाल लेते हैं थोड़ा सा, और फ्लक्स लगा करके हम अभी IC लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पर IC हम फिक्स कर लेते हैं। नोस्कट पॉइंट का ध्यान रखना है आपको, जैसे आपने निकाला था वैसे ही आपको लगाना है और निकालने के टाइम फ़ोटो ज़रूर लीजिएगा। अगर आपको कुछ हार्डवेयर सोल्यूशन वगैरह मैप या डायग्राम नहीं मिलता है तो एक फ़ोटो ज़रूर ले लीजिए। हालांकि इसका लेआउट भी हमको यहाँ पे मिल चुका है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो चलिए यहाँ पर स्मार्ट PA को हम लगा लेते हैं।
और चेक करते हैं क्या है हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो आईसी लगाने के बाद कोल्ड टेस्टिंग करना है मल्टीमीटर से। जीआर तो यहाँ पर पहले से ही आ रहा था जैसे कि आप जानते हैं। तो यहाँ पर प्रॉपर जीआर आ रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं। तो पीसीबी को कूल करेंगे और कूल होने के बाद चेक करेंगे। तो चलिए बोर्ड में पीसीबी को फोल्डर में फिट कर लेते हैं और फिट करके हम अभी चेक करेंगे। रिंगर की डब्बी इसमें बैक ढक्कन में होती है, वो लगाना बहुत ज़रूरी है आपको। साइड में जो एंटीना होते हैं, एंटीना वायर, उसको ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए पीसीबी फिट कर लेते हैं और फिट करके ऑन करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ा सा फ्लक्स वगैरह अंदर सही से नहीं लगता है या फिर वो निकल जाता है, तो ऐसी दिक्कत आती है, लोगो वगैरह आके चला जाता है। तो यहाँ पर एक बार फिर से हम फोल्डर को बाहर निकाल करके चेक करेंगे कहीं डिस्प्ले का फ्लक्स लगा तो नहीं है या फिर बैटरी का फ्लक्स निकल तो नहीं गया है। तो यहाँ पर पीसीबी पीछे का ढक्कन ओपन करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी तो लगी है बट डिस्प्ले का जो पट्टा है वो यहाँ पर सही से नहीं लगा है। तो एक बार सही से लगा लेते हैं डिस्प्ले का पट्टा और बैटरी भी लगा लेते हैं और चेक करेंगे। यहाँ पे लोगो आ चुका है और अभी परसेंटेज भी आ जाएगा इसमें। जैसा कि देख सकते हैं 17% चार्ज है। तो चार्जर निकाल करके आप आराम से पीछे का ढक्कन से लगा सकते हैं। तो चलिए पीसीबी को फिट कर लेते हैं फोल्डर के साथ और यहाँ पर चार्जर हमको निकालना होगा। तो चलिए अच्छे से फिट करना है आपको और फिट करके हम साउंड चेक करेंगे क्या हमारा प्रॉब्लम अभी आईसी रिप्लेस करने के बाद सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हैंडसेट हमारा ऑन हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं। आपका टाइम बहुत कीमती है इसीलिए हमने थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पर वीडियो को फॉरवर्ड किया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हैंडसेट हमारा ऑन हो चुका है। अभी हम साउंड सुनेंगे। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर हमारा साउंड प्रॉपरली आ चुका है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू वेरी मच।